أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى اے ایمان والو تم احسان جتلا کر یا ایزا پہنچا کر ایزا تکلیف پہنچا کر اپنی خیرات کو برباد مت کرو۔ اس آیت کے ٹکڑے سے معلوم ہوتا ہے کہ فقیر پر احسان جتلا کر یا اس کو تکلیف پہنچا کر جب آدمی صدقہ کرنے کے بعد ایسا کرتا ہے تو اس کو ثواب نہیں ملتا، اس وجہ سے ان دونوں سے بچنا بہت ضروری ہے۔ جس طرح وہ شخص جو اپنا مال خرچ کرتا ہے لوگوں کو دکھلانے کی غرض سے، اس طریقے سے ریاکار آدمی کو ثواب نہیں ملتا، اسی طریقے سے احسان جتلانے والے اور ستانے والے کو ثواب نہیں ملے گا۔ دوسری بات پر یہی غور کرنا چاہیے کہ دکھاوے کی نیت سے عمل کرنے پر بھی ثواب نہیں ملتا، اور یہ کوئی صدقے کے ساتھ خاص بات نہیں ہے، ہر عمل کے اندر یہی بات ہے کہ اگر آپ نے لوگوں کو دکھلانے کے لیے وہ عمل کیا ہے تو اب اس کا ثواب نہیں ملتا، قانون یہی ہے، اللہ تعالیٰ کا فضل اور چیز۔ آگے فرمایا اور ایمان نہیں رکھتا اللہ پر اور یوم قیامت پر، اس کی ایک تفسیر یہ ہے کہ یعنی جس طریقے سے منافق ہو یا کافر ہو وہ لوگوں کو دکھا لینے کے لیے مال تو خرچ کر دیتا ہے لیکن اس کو یہ یقین ہی نہیں کہ آخرت میں اللہ تعالیٰ مجھ کو اس کا ثواب عطا فرمائیں گے، تو اس کو اس کا ثواب ملے گا نہیں، اور اس کے برخلاف ایمان والے کو یہ یقین رکھنا چاہیے کہ قیامت آئے گی اور اس کا بدلہ مجھے قیامت کے دن ملے گا۔ اس سے بہت اہم عقیدے کی طرف اشارہ ملتا ہے کہ ایمان والے کا عمل ہوتا ہے آخرت کے لیے، کہ میں عمل کر رہا ہوں اور اس کا ثواب مجھے آخرت میں ملے گا۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ دیندار مرد بھی جو اعلیٰ درجے کے دیندار نہیں ہوتے، ہمارے جیسے ظاہری اعتبار سے دیندار ہوتے ہیں، وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم دینداری کریں تو ہمارا نام ہو جائے گا، ہم دینداری اختیار کریں گے تو ہم مشہور ہو جائیں گے، ہم دینداری اختیار کریں گے تو ہم بیمار نہیں رہا کریں گے۔ یہ سب چیزیں مل جاتی ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، لیکن نیت صرف آخرت کی ہونی چاہیے۔ بے فائدہ دنیا کی نیت کر کے اپنے عمل کے ریٹ گھٹانے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے، یہ چیزیں حاصل ہوتی ہیں لیکن اصل خالص نیت آخرت کی ہونی چاہیے اور اللہ کو راضی کرنے کی ہونی چاہیے۔ سو اس شخص کی حالت ایسی ہے، یعنی جس نے دکھلانے کے لیے صدقہ و خیرات کیا، اور یہ صدقہ خیرات ہی کی کوئی مثال خاص نہیں ہے، اگرچہ قرآن میں تو صرف اسی کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ ہر وہ عمل جو لوگوں کو دکھلانے کے لیے کیا جائے گا اس کی یہی حالت ہوگی جو آگے آ رہی ہے کہ ایک پتھر ہے، پتھر کے اوپر بالکل چکنا پتھر ہے، وہاں مٹی بھی نہیں ڈال سکتا کوئی، وہاں گھاس پھوس کافی ٹائم تک رکتا بھی نہیں ہے، لیکن جب بارش بہت دنوں سے نہیں ہوئی تو کچھ نہ کچھ مٹی اس کے اوپر بیٹھ گئی، اور جب مٹی کچھ نہ کچھ بیٹھی تو اس کے اوپر کچھ گھاس پھوس ہلکا سا پیدا بھی ہو گیا، لیکن جہاں زور سے بارش آئے گی وہ گھاس پھوس سب ختم ہو جائے گا اور پتھر جو کا تو چکنا ہی کا چکنا رہے گا۔ تو ایسے ہی جو دنیا دار ہوتے ہیں تو ایک تو وہ مال خرچ کرتے نہیں رہتے، چکنا پتھر ہوتے ہیں، اور کبھی کرتے بھی ہیں تو کرنے کے بعد وہ تھوڑے بہت مٹی ان کے اوپر آئی، گھاس پھوس آیا، تو جیسے گھاس پھوس یہ اچھی چیز ہے کیونکہ اگر گھاس بھی ہوگا تب بھی جانور کھائیں گے تو کم سے کم جانور کو تو فائدہ ہوا ہے، اور اگر اس کے اندر کچھ سبزی وغیرہ اگنے لگے تو پھر انسانوں کو بھی فائدہ ہونے لگ جاتا ہے، تو یہ اچھی چیز ہے، لیکن ایک تو تھوڑا سا اگا، اور وہ جو تھوڑا سا اگا تھا ساتھ ساتھ جب موسلادھار بارش برسی وہ بھی گیا۔ تو ایسے ہی جو آدمی دکھلانے کے لیے، یا وہ آدمی جو احسان جتلانے کے لیے، یا وہ آدمی جو کہ تکلیف پہنچانے کے لیے
सदका करता है तो एक तो उसके सदके की हैसियत घास फूस की है, यानी कोई दरख्त, कोई बाग, कोई खेत की हैसियत उसके माल खर्च करने की नहीं है अल्लाह ताला के नजदीक। आगे आ जाएगा जो अल्लाह के लिए खर्च करते हैं उसकी हैसियत अल्लाह के नजदीक बहुत आला दर्जे के बाग की है। अगली आयत ही में आ जाएगा आज इंशाल्लाह। तो एक तो बात ये देखिए कि उसकी कुछ हैसियत ही नहीं अल्लाह ताला के यहाँ, कोई दिखलावे के लिए खर्च करें या जतलाने के लिए खर्च करें या तकलीफ देने के लिए खर्च करें। और फिर जो कुछ उसने खर्च किया वो भी एहसान जताकर, दिखलाकर, ऐसा कर लिया जैसे कि ऊपर से जोर की बारिश आई, वो भी थोड़ा बहुत सब जाय हो गया, जो कुछ थोड़ा बहुत घास फूस था तो पहले ही थोड़ा सा था और जो था वो भी खत्म हो गया। अल्लाह हिफाजत फरमाए, एक आदमी के पास पैसे थोड़े से हों और वो गरीब हो जाए, उसे खुद भी मलाल होता है, अफसोस होता है और सारी दुनिया उसके ऊपर अफसोस करती है, लेकिन हमारी नेकियां हमारी हाथों से निकली चली जाती हैं, आदमी को एहसास नहीं होता। ये बहुत अच्छी तरीके से बात समझने की कोशिश करें, अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक दे, आपको भी। इसमें बड़ा मसला खतरनाक है। एक मरहला तो होता है नेकी करने का, जब आदमी नेकी करने लगता है तो उससे बड़ा, उससे बड़ी स्टेज और उससे मुश्किल मरहला ये होता है कि उस नेकी को इखलास के साथ बाकी रखा जाए, वरना इसमें अच्छे अच्छे बहकते हैं। इसी वजह से ये कहा जाता है बस अपनी नेकियों को छुपा कर रखो और अपनी नेकियों को बगैर जरूरत के किसी के सामने जाहिर ना करो, वरना इंसान आमतौर पर दिखावे की वजह से अपने आप को जाय कर लेता है। और अल्लाह माफ फरमाए, ये कहना पड़ता है कि औरतों में ये बात ज्यादा पाई जाती है कि वो इजहार करती हैं इस बात का कि हमने इतनी तस्बीह पढ़ी है और हमने तो ये मामूल है, हम तो ऐसा करते हैं, हम तो ऐसा करते हैं। ठीक है, अगर किसी से इसलाह करवानी है, किसी से मशवरा लेना है, मसाला पूछना है तो उसके सामने तो बात आएगी, जरूरत के बकदर बयान की जाएगी, लेकिन बाकी और मुनासिब नहीं। ऐसे ऐसे लोग गुजरे हैं, क्या बतलाएं, हम लोगों तो ऐसी बातें बतलाते हुए भी शर्म आती है, ना तो हम 3 में ना 13 में। पूरी रात तहज्जुद पढ़ा करते थे, पूरे रात रो रहे हैं, तहज्जुद पढ़ रहे हैं। अब जाहिर सी बात है, एक आदमी पूरी रात रोएगा, तहज्जुद पढ़ेगा तो वो सब जब सुबह को उठकर सामने आएगा तो अलग ही महसूस होगा ना। वो तो वो सुरमा लगाया करते थे, पहले मुंह धो लिया अच्छी तरीके से, सुरमा लगा लिया और बिल्कुल ऐसे बनकर लोगों के सामने आते थे जैसा कि वो तो सो रहे थे और अभी अभी मुंह धोकर और सुरमा लगाकर लोगों के सामने आए हैं और पूरी रात गफलत में गुजारते, नाउज़ु बिल्लाह। हालांकि पूरी रात सजदों में और कुरान करीम की तिलावत में गुजारी, क्योंकि तो मसला तो जब अल्लाह ताला से होता है तो आदमी का हर तार ठीक हो जाता है, और जब लोग ही लोग अपने जहनों के अंदर रहते हैं तो फिर हर अमल उसी तरफ जाता है। दियाकारी से बचने के लिए ये दुआ है हदीस शरीफ में। फिर इस जोर की बारिश पड़ जावे, ये बात तो हो गई, सो इसको बिल्कुल साफ कर दे, यानी वो थोड़ा बहुत जो घास वगैरह था, मिट्टी थी जो थोड़ी बहुत, ऐसे लोगों को अपनी कमाई जरा भी हाथ ना लगेगी। देखिए अल्लाह ताला ने कमाई का लफ्ज बोला है, क्योंकि कमाई का लफ्ज आते ही बल्ले बल्ले हो जाते हैं और आदमी का दिल पूरा खुश हो जाता है, हमारी इतनी कमाई हुई, आज 500 कमाए, आज 800 कमाए, ठीक है, दुनिया की जरूरत है पूरी की जाएगी, और हम जैसे निकम्मे ईमान वालों के लिए तो कमाई बहुत कुछ होती है, लेकिन हकीकत यह है कि कमाई की कोई हकीकत अल्लाह के यहाँ है नहीं, बस जरूरत की चीज है, इसके अलावा और इससे बढ़कर कोई हैसियत है नहीं। तो अल्लाह ताला ने कहा देखो कमाई तो कर ली तुमने लेकिन कुछ नहीं मिलेगा। अब देखिए जरा गौर कीजिए, एक मजदूर ने पूरे दिन मेहनत से कमाई की हो, मेहनत से मजदूरी की हो और उसको 500 रुपए मिलने वाले हैं, शाम को इत्तिफाक यह हुआ कि सामने वाले ने देने से इनकार कर दिया कि मैं देता नहीं, कर ले क्या करता है। सामने वाले कहने लगा मैं जो, मुझे तो तेरा काम पसंद ही नहीं आया, मैं क्या करूं, बेफायदा तूने मजदूरी की है,
अब उस मजदूर को कितना अफसोस होगा आप अंदाजा नहीं लगा सकते, जब ही आपको अंदाजा होगा जबकि आप पर ये हालत गुजरे नाउजुबिल्ला, कि आप एक पूरे दिन मेहनत करें और सामने वाला टाटा कर दे तो कुछ नहीं मिलेगा, उस वक्त क्या कुछ गुजरती है इंसान पर। ऐसा ही अल्लाह ताला नक्शा खींचा है कि ठीक है तुमने नेक अमल किए, पैसे खर्च किए, लेकिन दिखावे कर, दिखा कर, एहसान जतला कर, तकलीफ पहुँचा कर ऐसे ही कर लिया जैसा कि शाम को तुम्हें पैसे नहीं मिलेंगे। और बार बार कह रहा हूँ ये कोई खास पैसों से मुताल्लिक बात नहीं है, रियाकारी की वजह से तो हर अमल का मसला यही है। हदीस शरीफ में आता है बाज़ आमाल अल्लाह ताला मुंह पर फेंक कर मार देंगे, क्यों वो मेरे लिए है ही नहीं। बाज़ हदीसों में आता है कि अल्लाह ताला फरमाएंगे कि मैं अगन शुरका, कि मैं बेनियाजों में सबसे, शरीकों में सबसे ज़्यादा बेनियाज, वही काम अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं जो सिर्फ उसके लिए हो और जिसमें दो चार और लोगों को शरीक कर लिया हो, पढ़ाने वाले को भी शरीक कर लो या किसी और को शरीक कर लो, उसको भी दिखावा हो जाए, तो फिर उसकी हैसियत अल्लाह ताला के यहाँ घट जाती है बल्कि गिर जाती है। और अल्लाह ताला ये कहेंगे कि उसी से ले ले जाके इसका बदला जिसके लिए किया था। अब यही लफ्ज पहाड़ बनकर गिरता है हमारे ऊपर, खुदा ना खास्ता अगर ये वाकया हमारे साथ पेश आ जाए और उस दिन जिस दिन माँ बाप की नेकी देने से इनकार कर देंगे और माँ बाप भी एक दूसरे से अपनी औलाद से रुख फेर लेंगे तो क्या हाल होगा अल्लाह ही जाने। और अल्लाह ताला काफिरों लोगों को जन्नत का रास्ता ना बतलाएंगे, यानी काफिर जो अल्लाह ताला पर ईमान नहीं रखता तो फिर वो जाहिर है कि उसको नेक अमल करने की तौफीक नहीं होगी, जब नेक अमल करने की तौफीक नहीं होगी तो फिर वो जन्नत में नहीं जाएगा। तो ऐसे ही है जैसे कि वो जन्नत में जाने का रास्ता उसका बंद कर दिया गया हो। अच्छा ये बात एक हदीस शरीफ सुन लीजिए जो एहसान जतलाने से मुताल्लिक है, ये हदीस इमाम नसाई ने नकल की है। हदीस शरीफ में है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से नकल किया जाता है, ला यदखुलुल जन्नत मुद्मिनु खमरिन वला आक्कुन लिवालिदैहि वला मन्नान, कि जन्नत में वो आदमी दाखिल नहीं होगा जो शराब का आदी है, मुस्तकिल शराब पीता है। नंबर दो, वला आक्कुन लिवालिदैहि, और न ही वो जो कि अपने माँ बाप का नाफरमान है, लड़का हो या लड़की हो। वला मन्नान, और न ही एहसान जतलाने वाला, एहसान जतलाने वाला भी जन्नत में दाखिल नहीं होगा, यानी इसका मतलब यह है जब तक कि उसका गुनाह माफ़ नहीं किया जाएगा। अगर दुनिया ही में उसने गुनाह माफ़ करा लिया या आखरत में अल्लाह ताला माफ़ फरमा दे या सज़ा देकर मामला ख़त्म हो जाए तो फिर तो वो जन्नत में जाएगा ही, क्योंकि हर मुसलमान अपनी सज़ा भुगतने के बाद या माफ़ होने के बाद जन्नत में जाना उसका यकीनी है। अगली आयत हमारी जो थी सबक थी वो पढ़ लेते हैं। दुआ करें, सबसे अहम चीज अगर नेकी की तौफीक मिल रही है उसके बाद सबसे अहम चीज इखलास है कि सिर्फ अल्लाह के लिए अमल हो। बुजुर्ग भी हमारे ही जैसे जाहिरी एतबार से नेक अमल करते हैं, वो नमाज पढ़ते हैं, हम भी नमाज पढ़ ही लेते हैं जैसी कैसी पढ़ते हैं, लेकिन उनकी नमाजों पे इतना बड़ा बड़ा सवाब मिलता है और हमें कुछ, हम भी थोड़ा बहुत बोल लेते हैं लोगों के सामने और वो भी बयान करते हैं, बल्कि बुजुर्ग तो और कम बयान करते हैं लेकिन उनके मरतबे इतने ज्यादा होते हैं, हमें कुछ भी नहीं मिलता, सिर्फ इसी वजह से कि नीयत का फर्क पड़ता है। ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله اور حالت ان لوگوں کی, مثل کے معنی مثال بھی کہہ سکتے ہیں, حالت بھی کہہ سکتے ہیں, حال ان لوگوں کا, حالت ان لوگوں کی, ينفقون جو خرچ کرتے ہیں, اموالهم اپنے مال کو, ابتغاء
इब्तिगा कहते हैं किसी चीज़ का तलाश करना, चाहना। इब्तिगा मरदातिल्लाह, अल्लाह की खुशनुदी, खुशनुदी के माने रजामंदी, पसंदीदगी, अल्लाह ताला की रजा और खुशी को तलाश करने के लिए, चाहने के लिए खर्च करते हैं। वतसबीतन, और जमाने के लिए, मिन अनफुसिम, अपने दिलों में। मतलब क्या है वो तो बाद ही में आएगा। कमसली जन्नत, तो इन लोगों की मिसाल जो कि इस तरीके से माल खर्च करते हैं, एक बाग की तरह। जन्नत के माने असल बाग के हैं, और जन्नत को भी जन्नत इसी वजह से कहते हैं कि वो बाग है। रबवा, ये बाग है रबवा पर, बाग के माने पर, यानी किसी ऊंची जगह पर। असाबहा, तो पहुंची इस रबवा को, ये इस बाग को, सही बात है, ये बाग को, वादिल, मूसलाधार बारिश, ऊपर आया था वादिल, यहाँ भी मूसलाधार बारिश है, वहां भी मूसलाधार तेज बारिश। फआतत उकुलहा, तो ये बाग अपना फल लाया, आतत लाया, उकुलहा फल, उकुल कहते हैं वो चीज जिसको खाया जाए, फल भी होता है और दूसरी चीज जो भी खाई जाए उसको उकुल ही कहा जाएगा। ऐसे फल के लिए आमतौर पर समर का लफ्ज इस्तेमाल होता है, सा मीम रा। दीफ़ीन, तो ये बाग लाया डबल फल, यानी ये कह दीजिए 6 महीने में ही पैदावार हो गई। इल्लम युसीबहा, ये एक ही मरतबा में डबल पैदावार हुई, और अगर इन लम, और अगर नहीं, युसीबहा पहुंचे इसको वादिल, मूसलाधार बारिश, यानी बहुत तेज बारिश तो नहीं आई, फतलुन, तो हल्की सी फुहार ही काफी है। तल, हल्की सी फुहार, फा तो ये तो के माना में। वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर, और अल्लाह ताला देख रहे हैं, खूब देखने वाले हैं तुम्हारे आमाल को। बिमा तअमलून, तुम्हारे आमाल को, ये तर्जमा भी ठीक है, और बिमा तअमलून, उन कामों को जो तुम करते हो, ये तर्जमा भी ठीक है, दोनों तर्जमे ठीक है। बस ये इसका तर्जमा और तफसीर देख लेते हैं। ये आयत नंबर 265 थी जो अभी मैंने पढ़ी। खुलासा पहले मुझसे सुन लीजिए, फिर पढ़ लेते हैं। ये पहले तफसीर पढ़ लीजिए, उसका खुलासा आ ही जाएगा आपके सामने। आसान तफसीर है ये। इससे पहली आयत में मुनाफिकीन वगैरह के सदक़े को मिसाल से वाज़े फरमाया था, अब इस आयत में मोमिनीन के सदक़े को मिसाल से वाज़े करके बयान किया जा रहा है। यानी मुनाफिक रियाकार सदका तो वैसे करता है कि हल्की सी बारिश हुई, वहाँ जो चिकना पत्थर था उसके ऊपर हल्की सी मिट्टी थी और तेज़ बारिश की वजह से एकदम उड़कर भाग गई, उसकी तो सदक़े की मिसाल ऐसी थी। अब ईमान वालों के सदक़े की मिसाल ऐसी है कि जैसा कि एक बाग है। आगे है, इरशाद है कि जो शख्स अपना माल राह मौला में, मौला अल्लाह ताला का नाम है, यानी अल्लाह ताला के रास्ते में, पहले भी बतलाया था कि अल्लाह के रास्ते में, बहुत से मुफस्सिरीन ने यहाँ पर आम माना मुराद लिया है कि अल्लाह के लिए खर्च करना, और बहुत से ने खास तौर पर जीम हा अलिफ दाल के माना लिए। अल्लाह पाक की रिजा खुशनुदी हासिल करने और अपने आप को नेकी का खोगर बनाने के लिए खर्च करता, ये लफ्ज़ बढ़ाया गया है, और अपने आप को नेकी का खोगर बनाने के लिए खर्च करता है, क्योंकि कुरान ने दो बातें कही थी, इब्तिगा मरदातिल्लाह व तस्बीतम मिन अनफुसिहिम, कि जब आदमी माल खर्च करे तो दो बातें होनी चाहिए, नंबर एक अल्लाह की रजा मकसूद हो, और नंबर दो नेकी की आदत उसको पड़ जाए, इस नीयत से खर्च करे। उनकी मिसाल उस बाग जैसी है जो उम्दा किस्म की ऊंची जमीन पर हो, रबवा एक तो वैसे ही आम जमीन हो, ऊंची हो तो वो रबवा नहीं कहलाएगी, बल्कि वो रबवा जहाँ बारिश ज्यादा आती हो, जहाँ की हवा बेहतर हो, और जहाँ की हवा बाग के मुनासिब हो, ये ऐसी जमीन रबवा कहलाती है। तो यहाँ पर एक बाग है, उस बाग पर खूब जोर की बारिश हो जाए, पहले ही वहाँ पर हवा बहुत अच्छी चलती है, मौसम बाग के मुनासिब है, तो अगर बारिश ना हो तब भी वहाँ तो काम चल जाएगा, लेकिन मूसलाधार जोर से बारिश हो रही है, तो फिर ये बाग और बाग के मुकाबले में 2 गुना 4 गुना फल देगा। यानी जो सिंपल और नॉर्मल जमीन और बाग होंगे, वहाँ फल आम आएगा, कभी छोटा आएगा, कभी बड़ा आएगा, कभी कम आएगा, लेकिन इसका फल तो बहुत ज्यादा आएगा और बड़ा आएगा, अच्छा आएगा,
सब लोग इसी को लेना पसंद करेंगे, और अगर इस पर जोरदार बारिश ना भी बरसे तब भी उसको हल्की सी फुहार काफी है, हल्की सी फुहार काफी है, क्योंकि मौसम बहुत अच्छा है तो बारिश की ज्यादा वहां जरूरत नहीं रहती, हवा इतनी अच्छी चलती है। बस यही हाल मोमिनों का है। देखिए यहाँ भी वही बात है, यहाँ तक तो कुरान की मिसाल हुई, लेकिन ये कुरान की मिसाल फिट किस पर बैठेगी, इसका असल मतलब क्या निकलेगा? नाउजुबिल्ला नाउजुबिल्ला, अगर कुरान का इतना मतलब समझा जाए तो कुरान तो बेफायदा हो जाएगा कि भाई एक बाग है, वहां अगर जोर से बारिश आएगी तो फल ज्यादा आएगा, और अगर कम बारिश आएगी तो फल कम आएगा। तो ये कोई बात हुई? एक कुरान खेती और बागी बाग की हालात बयान करने के लिए आया है। तो ये आयत का मतलब समझ कर ये समझ लेना कि हम समझ गए, ये असल में नासमझी है। बस यही हाल मोमिनों का है कि उनके सदके का बदला उन्हें अल्लाह के यहाँ इस तरह मिलेगा, यानी एक आदमी का अच्छा बाग हो और बहुत आला दर्जे की जगह पर हो, कोई कहता है मेरा बाग तो देहरादून में है, कोई कहता है मेरा बाग मसूरी में है कि वहां तो बारिश होती रहती है और वहां का मौसम अच्छा है, पहाड़ी इलाका है वगैरह वगैरह, जो बाग वाले होते हैं वो बड़े खुश होते हैं इस सिलसिले में कि इस मरतबा ये हुआ ये हुआ ये हुआ। तो अल्लाह ताला कहते हैं माल खर्च करना असल बाग है, और माल खर्च करना असल ऐसा है जैसा कि आम मिल रहे हो, आम का मौसम चल रहा है तो जितना खुशी होती है बाग वालों को, इस साल इतने क्विंटल आम आए हैं, इस साल तो वहां गए हैं, इस साल तो वहां ज्यादा प्रॉफिट मिला है, इस साल तो बारिश मौके पर हो गई थी, ये सब जितनी खुशी होती है, तो असल ईमान वाले को माल खर्च करने पर यह खुशी होनी चाहिए। ये खुशी ऐसी ना हो, कम से कम दुखता ना हो, दुख तो ना होना चाहिए, लेकिन हालत तो हमारी ये हो चुकी है दुख ज्यादा होता है। माल खर्च कौन करता है? कोई भी नहीं करता, और अगर कोई करता है तो दुख होकर दुखी से करता है। ज़कात भी दे दे तो गनीमत है, लेकिन वही बात है कि जिसको तौफीक हो जाए उसके अल्लाह के यहाँ दर्जे बुलंद हो जाते हैं, बाकी अगर नहीं करेगा तो अल्लाह का नुकसान है नहीं। अल्लाह तो पहले ही कह चुका अल्लाह गनीयुन हलीम, अल्लाह ताला तो बेनियाज है, तुम्हारे एक रुपये 10 लाख करोड़ सब उसके नज़दीक बराबर है। इस मिसाल से वाज़े हो गया कि नेक नियति और इखलास के साथ थोड़ा भी खर्च किया जाए तो वो काफ़ी और सवाब का मूजिब है, मूजिब यानी सबब है। एक अहम बात यहाँ पर ये है जो ये लिखी हुई है सामने आपके, कि यहाँ पर कुरान ने ये बात कही कि मूसलाधार बारिश आई तो वो बाग बहुत ज़्यादा फल देता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि अच्छा बाग अच्छी जगह पर अच्छे हवा के चलने के साथ साथ, उसकी मिसाल तो ऐसी है जैसे कोई ईमान वाला सिर्फ अल्लाह के लिए जो अमल करता है वह है बाग, ईमान वाला वह है बाग। अब उसके ऊपर जो तेज बारिश बरसी यह है उसका सदका, तो अगर सदका बहुत ज्यादा दिया उसने तो बड़ा डबल हो गया मसला उसका, बहुत ही ज्यादा अल्लाह के यहाँ मकाम बुलंद हुआ, क्योंकि पहले ही से उसकी नीयत बहुत आला दर्जे की इखलास की है और साथ साथ खर्च भी उसने ज्यादा किया है तो डबल हो गया। लेकिन अगर इत्तेफाक से वो गरीब है, और अगर गरीब नहीं है लेकिन वो उसने खर्च नहीं किया ज्यादा किसी वजह से, लेकिन उसमें नीयत पहले ही से आला दर्जे की है, तो बाग तो पहले ही से अच्छा है लेकिन बारिश हल्की बरसी, और बारिश हल्की बरसने की मिसाल है कि सदका उसने कम दिया, नेक अमल उसने थोड़ा किया, नेक अमल से मुराद है नफली अमल, वरना अगर ज़कात फ़र्ज़ है वो तो पूरी देनी पड़ेगी, और अगर मिसाल के तौर पर नमाज है वो तो पूरी ही पढ़नी पड़ेगी, तो नेक अमल उसने कम किया यानी नफली अमल ने कम किया तो उसका भी ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि इखलास से उसने खर्च किया है, तो इखलास के साथ थोड़ा सा अमल भी बहुत काफ़ी हो जाएगा, बहुत ज़्यादा हो जाएगा, बमुकाबले उस आदमी के माल तो बहुत ज़्यादा खर्च किया, नेक अमल तो बहुत किए लेकिन इखलास के साथ नहीं, लोगों को दिखलाने के लिए किए, उसकी तो कुछ गिनती ही नहीं। अल्लाह ताला शुरू ही में कह चुके हैं पहली आयत में, वो तो चटियल पट क्या कहते हैं चट्टान की तरह है, एकदम बारिश बरसेगी और सब भाग जाएगा उसका माल वगैरह। अलबत्ता इखलास की कमी और ज्यादती की वजह से उनके दिल में फर्क हो जाएगा, तो जाहिर है ये जो आपने पढ़ा था एक अमल के 10 नेकियां मिलती है मिनिमम और मैक्सिमम 700,
और 700 से भी ज्यादा अल्लाह ताला बढ़ा देते हैं। वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा में बात आई थी, उसकी बुनियाद दो ही होती है, शरीयत के मुताबिक काम करना, अपने ऊपर बोझ डालकर काम करना और इखलास के साथ काम करना। तीन कर लीजिए इसको समझने के लिए, नंबर एक शरीयत के मुआफिक काम करना, नंबर दो मेहनत, जितनी मेहनत होगी इतना ज़्यादा सवाब मिलता है, और नंबर तीन अल्लाह के लिए काम करना। मिसाल के तौर पर आप तहज्जुद की नमाज ईशा के साथ पढ़ लें, तो ये भी कहने को तो तहज्जुद है, लेकिन इस पर वो सवाब थोड़ा ही मिलेगा जो रात को उठने पर सवाब मिलता है। क्यों? हालांकि तहज्जुद जो ईशा के साथ पढ़ी जा रही है वो भी शरीयत के मुताबिक है, और जो तहज्जुद रात को उठकर पढ़ी जाती है वो भी शरीयत के मुताबिक है। फ़र्क कहाँ हुआ? फ़र्क यही हुआ कि आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी, तो इसमें उसका सवाब बहुत ज़्यादा हो जाता है बमुकाबले जो रात को पढ़ता है। लेकिन जब तक के उस वक्त ना पढ़ी जाए, कम से कम रात ही को पढ़ने की आदमी आदत बनाए, जब सब पैसे ना मिले कम से कम थोड़े ही पैसों से काम चलाए। और अल्लाह ताला इंसानों के आमाल को खूब देखते हैं, आखिर में फरमाया था अल्लाह ताला ने वल्लाहु बिमा तअमलूना बसीर, कि अल्लाह ताला तुम्हारे अमल को देखते हैं, यानी ये नहीं कोई धोखा दे देगा कि मैंने तो बहुत इखलास के साथ खर्च किया था, मेरा तो इखलास ऐसा था कि महल्ले में और शहर में किसी का मिलता भी नहीं था, ये सब बकवास नहीं चला करती। और बात भाई ये है कि जिसके अंदर इखलास होता है वो इतना ही डरता है, और जिसके अंदर इखलास नहीं होता वो कभी इस तरफ तवज्जो भी नहीं करता। बस जैसी नीयत से वो खैरात देंगे वैसे ही बदला उनको मिल जाएगा। ये कुरान की आयतें झुंझला देती हैं इंसान को कि अल्लाह ताला तुम्हारे अमल को देख रहे हैं। अगर पुलिस वाला ये कह देना मैं तुझे देख रहा हूँ, तो आदमी के पसीना निकल जाता है। लेकिन बस तर्जमा पढ़ लीजिए, और उन लोगों के माल की हालत जो अपने मालों को खर्च करते हैं अल्लाह ताला की रजा जोई की गर्ज से। तो पहली बात तो यही, माल खर्च करे तभी तो आगे हालत होगी, तभी तो कुछ मिलेगा, माल ही खर्च नहीं करते तो फिर क्या मिलेगा। नंबर दो, अल्लाह ताला की रजा जोई की गर्ज से, अल्लाह को राजी करना मकसूद हो। और यहाँ तो माल का बयान चल रहा है, इस वजह से बात आई, वरना हर अमल में ये ज़रूरी है। और इस गर्ज से कि अपने नफ्सों में पुख्तगी पैदा करें, यानी नेकी करने से इंसान का नफ्स नेकी करने का आदी बन जाता है। आसान सी मिसाल है, एक आप अमल करना शुरू करें, मिसाल के तौर पर नमाज पढ़ना शुरू करें, तो शुरू शुरू में बोझ पड़ता है कि हर वक्त नमाज, खासतौर से मर्दों के लिए टाइम पर मस्जिद में पहुँचना, जमात से नमाज पढ़ना, तो इसमें बोझ पड़ता है। लेकिन रफ्ते रफ्ते करते रहेंगे, चंद महीनों के बाद ऐसा हो जाता है कि बगैर नमाज पढ़े सुकून ही नहीं मिलता, और अगर किसी वक्त की नमाज छूट जाए तो ऐसा लगता है पता नहीं क्या हो गया हो हमारे साथ। तो नफ्स में पुख्तगी पैदा करना, नफ्स को नेकी का आदी बनाना, और उसके ऊपर बोझ डालकर उसको ऐसा जैसे कि किसी जानवर को सवारी के लिए संवारा जाता है, नफ्स को ऐसे संवार लिया जाए, ये भी नीयत होनी चाहिए नेकी करने पर। ये सूफिया तसव्वुफ के यहाँ बहुत चल तसव्वुफ में चलता है बहुत। मिसल हालत एक बाग के है, यानी ये इस आदमी की मिसाल एक बाग की तरह है जो किसी टीले पर हो, टीले से मुराद वही ऊंची ज़मीन, वहाँ हवा भी अच्छी है और वहाँ का मौसम भी अच्छा है, कि उस पर ज़ोर की बारिश पड़ी बाग पर, फिर वो दोना चौगुना, दोना या पुरानी उर्दू है बल्कि फारसी, के दो गुना या चौगुना फल लाया। दो गुना तो आप जानते हैं, चौगुना यानी डबल से डबल, यानी चार गुना जिसे कहते हैं। और अगर ऐसी जोर की मीह ना पड़े, मीह ये भी फारसी का लफ्ज है, बारिश ना हो, तो हल्की फुहार भी उसको काफ़ी है। इसका मतलब आ चुका है कि अगर इखलास हो तो थोड़ा अमल भी बहुत ज़्यादा मकबूल है अल्लाह ताला के यहाँ, और अगर इखलास नहीं, अल्लाह के लिए काम नहीं किया जाता, तो बड़े अमल भी फेल हैं। और अल्लाह ताला तुम्हारे कामों को खूब देखते हैं, यानी सब जानते हैं कि कौन करता है कौन नहीं करता, कौन मेरे लिए करता है कौन मेरे लिए नहीं करता, और कौन मेरे लिए कितना करता है। एक तो एक आदमी की नियत 70% है, वो भी इखलास ही माना जाएगा, 30% रियाकारी मानी जाएगी, ये 30% ये है कि उसकी नियत ही कुछ नहीं है। लेकिन कौन 70% वाला है, कौन 90 वाला है, कौन 95 वाला है, ये भी सब अल्लाह जानते हैं। ये है असल टेस्ट अल्लाह ताला के यहाँ, यहाँ देखना है किसके 70 आएंगे किसके 90 आएंगे। अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक अता फरमाए।
سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم السلام عليكم